हम लोग का एक कंस्ट्रक्शन कंपनी है। अच्छा हम लोग घर बना के बेचते हैं। अच्छा। हम चाह देते हैं हम आपको भी घर दें। हाँ बता, कहा तेरे घर में खासियत कहा नहीं होती है? हाँ, घर में खासियत ये है कि इस घर में रहोगे तो कभी किसी से झगड़ा नहीं होगा, अच्छा गुस्सा नहीं आएगा, अच्छा टेंशन नहीं होगा। अच्छा। क्यों? क्योंकि घर का नाम ही कुछ निराला है। क्या नाम है घर का? घर का नाम है औकात भवन। अच्छा, क्या नाम है? औकात भवन, औकात सदन, औकात निकेतन। और थोड़ा और बजट आपका है तो औकात विला, औकात मेंशन। अच्छा। तो जिससे क्या है, सुनिए हाँ, आप ऑटोमेटिकली औकात में रहने लगेंगे। ऐसा तू औकात में रहे फालतू नाम है, मेरे दिमाग काट रहा है। आप इस वक्त गुस्सा क्यों कर रहे हैं पता है? हाँ बता, क्यों कर रही? क्योंकि आप इस वक्त औकात में नहीं है। तो मैं औकात में रहता भी नहीं, समझ गया? नहीं गलत है, आप घर ले लीजिए। इसके कई फायदे आप सुनिए तो। हेलो, हाँ कल को आपकी शादी अगर होगी ना हाँ तो औकात में होगी। हाँ, तू होश में रह।